मेरा नाम निशा जैन है और मैं यहाँ कासगंज से आए हैं। तो यहाँ मेरा वज़न 5 किलो 6 किलो घट गया, 6 किलो। और बहुत बहुत अच्छा रहा है अगर रिस्पॉन्स। यहाँ बहुत मन लगा, दीदी बहुत अच्छी हैं, सर बहुत अच्छे हैं। सारी क्रियाएँ यहाँ सत्संग ढंग से होती हैं, किसी को पता नहीं चलता कि टाइम टू टाइम सब चीज़ की होती रहती हैं। हम लोगों को कुछ नहीं करना पड़ता, सब अपने आप आती हैं, लिवा के ले जाएं, कुछ भी करें। बहुत अच्छा नियम कायम कायदे हैं। और अब देखो, जब आए थे तो इतनी सांस फूल रही थी, अब सांस मोटापे के मारे चला भी नहीं जा रहा था। अब मैं अपने पैरों पर चल के जा रहे हैं। और मन करे सबका भैया यहाँ आओ, अपना अपना वजन घटाओ। यहाँ से बढ़िया कोई चीज़ नहीं है। और सब जगह तो ये मन वो मन रहता है। यहाँ सब चीज़ स्वच्छ साफ सुथरी, फल फ्रूट सब मिलते हैं बढ़िया खाने को।